इस बाइक का दोस्तों हमने इंजन का काम किया। काम करने के बाद जब हमने इसे स्टार्ट किया तो हमारा नियम है कि यहाँ से हम खोल के चेक कर लेते हैं कि ऑयल हेड पे आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ से जब हमने चेक किया तो ऑयल नहीं आ रहा है। ये देखिए बिल्कुल सूखा है। यहाँ पे ज़रा सा भी हेड में ऑयल नहीं आ रहा है। तो उसके लिए अब हम इसकी क्लच चैम्बर को खोलेंगे और क्लच चैम्बर खोलने के बाद इसकी जो ऑयल पंप है उसे हम चेंज करेंगे। हालांकि यहाँ से भी इस नट को हमने खोल के देखा, इस नट को खोल के देखा, फिर भी यानी कि यहाँ तक ऑयल नहीं आ रहा है। तो चलिए फाइनली इसके हम ऑयल पंप को चेंज करते हैं।